एवरीवन, आज हम बनाएंगे कॉफी बिना कॉफी मशीन के घर पर। कॉफी बनाने के लिए हमें चाहिए कोको पाउडर, चीनी और कॉफी, और हमें चाहिए थोड़ा सा पानी। कॉफी बनाने के लिए हमें चाहिए ऐसे मग्स जो थोड़े डीप हो और जिसमें चम्मच आराम से घूम सके। अब हम लेंगे 1/4 टीस्पून कॉफी। इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार चीनी। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच पानी। ज्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारी कॉफी स्मूथ और फ्लफी नहीं बनेगी। इसे चम्मच ब्लेंड करेंगे। इसे एक ही डायरेक्शन में घुमाएंगे, जल्दी जल्दी घुमाएंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। ये थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है। इसे जैसे जैसे हम फेंटेंगे इसका कलर लाइट होता जाएगा। अब इसमें आधा चम्मच पानी और डालेंगे और इसे फिर से अच्छे से ब्लेंड करेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर थोड़ा डार्क है। इसे तब तक ब्लेंड करेंगे जब तक इसमें चीनी पूरी तरह घुल नहीं जाती और इसका कलर थोड़ा लाइट नहीं हो जाता। अब इसमें आधा चम्मच पानी और डालेंगे और इसे फिर से ब्लेंड करेंगे। हर 5 मिनट में हम इसमें आधा चम्मच पानी डालेंगे और फिर इसे फिर से ब्लेंड करेंगे।
अब आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे से थिक हो गई है, इसकी क्वांटिटी बढ़ गई है। अब उबले हुए दूध में हम कॉफी डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके ऊपर डिजाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पेपर लेंगे और इसे 2 हिस्सों में फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हम इसे बीच में एक सिमेट्रिकल डिजाइन बनाएंगे। यहाँ पे मैं हार्ट शेप बना रही हूँ, आप चाहे तो कोई और शेप भी बना सकते हैं। अब इस पेपर को कॉफी मग के ऊपर रखेंगे। अब पन्नी में कोको पाउडर डाल के इसे अच्छे से इस पेपर के ऊपर छानेंगे। पेपर को कॉफी मग के ऊपर से उठाएंगे। आप देख सकते हैं हमारी कॉफी पे कितनी अच्छी डिजाइन बन गई है। आप चाहें तो कोई भी डिजाइन इसी तरीके से बना सकते हैं। हमने यहाँ पे हार्ट शेप बनाई है एंड देखिए कितना प्यारा लग रहा है। प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें। और अगर आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।